सो गाइस अभिषेक देखो ये जगह पे एंजॉय करने के लिए रुक गए हैं। फायर बॉल चाइनीज की याद आ रही है। एक नंबर फायर बॉल की आदत रही चाइनीज खाने की। यस यस नाइस। यस मम्मा क्या कर रहे हो आप? स्त्री देखो तो सही सेटअप। आई शोड मम्मी हाँ हाँ मैं आई शोड द सेटअप इज भी लुकिंग वीडियो ले रहा था मम्मा। কি লাগছে না एकदम मस्त है। उसका फोटो लेने वाला है एकदम। तो गाइस अभी वक्त हो गया सोने का और ब्लॉग एंड करने का क्योंकि हम फ्रीज हो रहे हैं। प्लीज मुझे अभी सोना पड़ेगा। और हम लोग लेकिन मूवी देखते देखते सोने वाले। हम लोग ने डिसाइड कर लिया कौन सा मूवी हम लोग देख रहे हैं। वो वाला मूवी देखते देखते सो जाएंगे। और क्या टाइम पे मैंने फोन ऑन किया है 11 टाइम हो गया। तो गाइस अभी क्या करूं सो जाते हैं। आज का दिन बहुत अच्छा रहा। देखो जीरो बहुत एंजॉय किया लेकिन हम माउंटेन टॉप पे तो जीरो भी लग रहा है -10। हाँ नहीं तो हम लोग रोज जीरो पे इतनी हवा चल रही है कि आदमी परेशान हो जाएगा इधर। तीनों हम लोग मस्त घूम रहे थे। अनु ने ग्लव्स कैसे नहीं पहने मालूम नहीं। मैंने तो ऑलरेडी ग्लव्स पहन लिए। नहीं ये रजाई बेस्ट मैं एक्चुअली क्या होगा मैं खाना खाने के बाद अभी जब हाथ धोने आएंगे ना तब हमको एक्चुअल ठंडी लगेगी। मालूम पड़ेगा ठंडी है क्योंकि हाथ धो ही नहीं सकते। हाथ धोने का पूरा हाथ फ्रीज तब तक उसको लेवल पे लेके आने के लिए ऐसा ग्लव्स पहनना पड़ता है। वो तो अच्छा है यहाँ पे इतना अच्छा फैसिलिटी उन्होंने दिया है कि बेड के अंदर हीटर है तो हम लोग का पूरा हीटिंग हो रहा है। ऐसा सुबह तक ऐसा लगता है मसाजर खाली मसाजर की कमी थी। मसाजर आने के बाद वाह क्या फीलिंग। लेकिन गाइज हम लोगों ने बहुत अच्छा टाइम स्पेंड किया है रूम में। अभी रूम छोड़ने का मन नहीं करेगा। रूम छोड़ने का मन नहीं करेगा। चेकआउट तक हम लोग इधर ही ऐसे ही रहेंगे मस्त। कोई हम लोग को निकालेगा तो हम रिक्वेस्ट करेंगे रिक्वेस्ट करेंगे हम लोग थोड़ा और टाइम टाइम क्योंकि हम लेट आए ना। हाँ अरे वो क्रीम एक्स्ट्रा लगा दिया ना। हाँ एक्स्ट्रा लगाया भाई ड्राई। तो मुझे भी है ना तुम्हें ना वैसलीन दे दो प्लीज। जाने तो वैसलीन तो इरिटेशन हो जाएगा। पूरे कड़क कड़क हो गए मेरे होटमाल में गए। देखो हमारी बातें चलती रहेगी। सो गुड नाइट। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग आवर वीडियोस। ऐसी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहो। यूट्यूब चैनल पर न्यू है तो उन लोगों को सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है गाइज। और जितना मेरा वीडियो शेयर करेंगे शायद से तुम्हारा दोस्त बहुत आगे बढ़ जाएगा। सो गाइज यहाँ से हम लोग स्टे निकाल के हम लोग ओल्ड मनाली जाने वाले हैं और वहां पे हम लोग स्टे करने वाले हैं। यहाँ से कम 2 घंटे का रास्ता है क्योंकि ऊपर से नीचे उतरने के लिए ज्यादा टाइम, ऊपर चढ़ने के लिए बहुत ज्यादा। मेरे हिसाब से 1-1.5 घंटे का रास्ता होगा यहाँ से। पहले हम लोग ट्रेक करेंगे। यहाँ से ट्रेक ज्यादा से 20 मिनट्स है और वो ट्रेक आधे घंटे का होगा। और वाटरफॉल का विजिट करके फिर वापस नीचे आएंगे। सबसे पहले हम सामान रखेंगे फिर उसके बाद में हम लोग ट्रेक करने जाएंगे। तो मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। और यहाँ पे आया है हमारा ब्रेकफास्ट। आइए सर। तो चीज ऑमलेट एक था और एक चीज ऑमलेट आ चुका है। थैंक यू। पूरी भाजी, पराठा, भाजी, चाय, अचार एंड चीज ऑमलेट। Thank you.
comes a result. Guys, this is the room. काफी अच्छा है. There's a balcony too. Pretty good. अच्छा view. View is very beautiful. लग रहा है यार. अभी अनूप क्या कर रहा है? क्या बोलेंगे? देख फुल क्लाउड्स है गाइस. एनीवन. नीचे बोटिंग है यार. हाँ बोटिंग है. गाड़ी एंड तक लेके जाने दे रहा है. ऐसा नहीं कि मैं दोनों ऊपर छोड़ दूं, ठीक है? एक हाँ. अच्छा लग रहा है ऐसे उल्टा चलने के लिए. उल्टा चलना वैसे होता है चढ़ान पे. ओह चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं क्या उस तरफ जाने का? तो नाले से जाएंगे. नाले से नहीं, उधर से चल के उस नहीं तरफ. नहीं वो गिर जाएगा वो. यार भाई तेरा मेरे एक वीडियो डाला ना ऐसा हाँ, तू ऐसा गया था जा रहा और गिर गया. मैं पकड़ लिया बैठ के पकड़ ही लिया और झाड़ को. सो गाइस अभी हम लोग जुगनी वाटरफॉल जा रहे हैं. तो जुगनी हो. हाँ तो हम लोग अभी पहुंचने के लिए और आधा घंटा है. नहीं 5 मिनट बोल रहे. 5 मिनट बोल रहे और हैं. आगे था साइड पर. आधा घंटा है क्योंकि रुक रुक के हम लोग जा रहे हैं गाइस. मतलब अभी पब्लिक गई है ऊपर. हाँ पब्लिक थी ना सैमसंग बाइक लेके जा रही है. हाँ 15-10 मिनट का रास्ता हम और लोग अभिषेक का क्रॉस कर सांस लिया. बहुत फूल रहा है. हाँ क्योंकि यार मेरी ये तबीयत है. सही नहीं है ना. हनु मजा आ रही कि नहीं चलने के लिए? हाँ बहुत चेहरे पे दिख रहा है. ये देखो इधर भी है वो. सो गाइस ये वाटरफॉल बहुत फेमस है क्योंकि बहुत सारे लोग ऊपर चढ़ रहे हैं. कोई नहा तो नहीं सकता लेकिन देख तो सकते हैं एटलीस्ट. तो मिलते हैं डायरेक्ट ऊपर वाटरफॉल के पास. उल्टा चल रहा है ये. अच्छा ये उल्टा आसान रहता है. क्या बिल्ला बची भाई कुत्ते का जो बड़े भाई. लायन है लायन. अबे वो जंगल में क्या क्यूट दिख रहा है लेकिन. लायन लग रहा है भाई वो तो. वहां तक चल के जाना है. अभी देखते हैं ये हमारा साथ देगा. लेट्स गो.
दे रहे लोग। तो गाइस कोशिश कर रहे लोग यहाँ से आने की, यहाँ से उतरने वाले लोग हैं लगता है। यहाँ से ऊपर चढ़ते हुए जाना है। देख सकते हो आप लोग ऊपर से आ रहे हैं। वाटरफॉल वहाँ पे है और हम लोग है जुरासिक पार्क में। गाइस फाइनली बहुत मेहनत करके वी रीच। अभी दिस इज लाइक माइक मैन, एको रिवर्ब सब कुछ है। अभिषेक वीडियो लिया कि नहीं तूने सच्चे? ये कुत्ता आ रहा है तेरे पास बोल रहा है। व्हाइट शूज तुरंत खराब हो गया। व्हाइट शूज नीचे। तरुण कैफे, ये जुगनी वाटरफॉल आ रहे तो अपना तरुण कैफे के इधर आया करो। और बहुत अच्छा खाना, बहुत अच्छा मैगी बनाते हैं, सब कुछ, लेकिन इधर आना चाहिए। हाँ जी फॉर श्योर, बाय। तो अभी नीचे उतरते हम लोग की ऊपर चढ़ने के लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो रहा था, लेकिन अभी नीचे उतर रहे तो अच्छा लग रहा है। आसान लग रहा है सच्ची पर है। हम लोग को वो लॉन्ग कट लेके जाना अच्छा ही जो वहां से जाना ना, लेकिन वो पूरा है ना फॉरेस्ट का रास्ता था, वहां से जा सकते थे हम लोग। ही जाना चाहिए था। नहीं कोई बात नहीं, आज तुमको मंदिर चढ़ाया हूँ मैंने, सीढ़ियाँ गाइस बहुत जरूरी है, तो प्रैक्टिस कराया मैंने। मंदिर ऊपर किधर लंबा रहेगा, 300 सीढ़ी 200 सीढ़ी, तो ऐसा प्रैक्टिस ऐसा होनी अच्छा चाहिए। केरला वगैरह में जाएंगे अपन तो ना उधर 200 150 300। अनूप सुनना, अभी भी किधर वैष्णो देवी ना। आपका नाम बोलो, क्या बोल रहे हो आप? बाय डार्लिंग, बाय, फिर मिलेंगे। वही वाह, ये भी लेके आए, सो क्यूट। ये खा लेगा बट यही वो भी लेके आए। क्या पैकिंग में ही रह गए? हाँ वो भी डरा नहीं दिखा। अच्छा इसलिए बोली वो अभी रुक जाओ। जय इसके लिए बोली थी मेरे को। हाँ पार्किंग के 100 रुपए लगते हैं। ओह शिट, पर हमने पैसे दे दिए। हमने पैसे दे दिए आंटी को। कौन सी आंटी? हमारी। हाँ पहले जो आंटी। बैठी थी उनको पहले ही दे दिया था। चलो हम लोग जाए अभी। बाय। चलो बाय डार्लिंग, कल सुबह मिलेंगे। हाँ तो पक्का आऊंगा। केयरफुल बनी। चलो बाय बेबी। छोटे बच्चे शॉप में ना आपने बहुत अच्छी तरह से डिस्प्ले किया हुआ है, बहुत अच्छा लग रहा है। ऐसा लग रहा है मुंबई में। नहीं सच्ची में बहुत अच्छा। हम मुंबई से है ना, हमें अच्छा लगा। अच्छा आप मुंबई से हैं? हाँ जी, और ये कश्मीर से है। हाँ। आपका पूरा नाम? फातिमा। फातिमा। मेरा नाम अभिषेक पवार एंड शी इज माय वाइफ आनंदिता गोविंद पवार। थैंक यू सो मच। बाय। हाँ क्या बोलेंगे? अरे भाई इधर क्या सीन है, कोई है कि नहीं? कोई है? कोई कोई है? कोई अरे कोई भी नहीं इधर भाई। रेस्टोरेंट में कोई है ना, रिसेप्शन में कोई भी चल रहा है भाई। लोग गायब तो नहीं इन लोग गायब तो नहीं हो गए? बता रही इधर सब क्या हम हॉन्टेड? कोई तो दिखा है ना। यही बड़ा ही मारा था दोपहर में, अभी आ रहा है बड़ा। यस कुकी। नहीं ढकना क्यों है तेरे को? नहीं ना। नहीं अभी खाली ऊपर से थोड़ा ये लगा, उसके ऊपर ये डाल देना। नहीं थोड़ा डालना पड़ेगा ना, तो वो पकड़ेगा ज्यादा। खाली ऊपर से पोर कर दे बस, खाली थोड़ा पोर कर दे उसके ऊपर से। पोर ऑलरेडी अभी तो पोर ऑलरेडी उसमें है ना, थोड़ी देर में ड्राई होता जब करते हैं। हाँ चिपकेगा जब, चिपकता नहीं है वैसे इसमें, पकड़ता है। इधर मस्त बनेगा लेकिन। हाँ नो, हाँ मस्त दिख रहा है देख के। ये अपनी एक लास्ट इच्छा थी, हमने कर दी। हाँ कि हम लोग ये करें, ऑटोमेटिक हो गया। मैं तो बोला उसमें देखो स्पीकर पे म्यूजिक भी कनेक्ट करते पर्सनल कैफे कुछ कसम से उसमें कनेक्ट। तो गाइस अभी हम लोग ने ना
निकाल लिया है सामान प्रॉपरली, जो उसको हम लोग को भी पकाना पड़ रही है। हाँ भाई, अरे ये इसको नीचे करना पड़ेगा। उसको नीचे रहे तो ज्यादा हीट होएगा ना वो। हाँ हाँ, इसी के लिए तो डिस्टेंस रखने के लिए। लेकिन गाइस ये तो देखो, ये खाने के लिए बहुत मजा आएगा। स्पेशली बना। बॉयज लोग थोड़ा खाना ये ऑयल भी दिया दे अभी वही बना रहे हैं हम लोग। डाल दूं ऐसा ऐसा? हाँ ऑयल उस पे रोल करना पड़ेगा। नहीं ऑलरेडी है ना, ऑलरेडी है उसके ऊपर बनाया हुआ। सूख हाँ। जाएगा तभी। एक नंबर भाई। अरे उसके अंदर है ना ऑयल प्रॉपर दिया है उसने, एकदम सेल्फ सर्विस के लिए दिया था एक्चुअली वो इधर इतनी रात को अपने जैसे थोड़ी ना है लोग। हाँ बोले रात में हम लोग रात में हम लोग ही कर रहे हैं भाई। ये देख, ये तो असली पीस दिया है उसने। तो अनूप गाइस फुल शेफ इज अनूप टुडे। का शेप में आटे को भी पकाया एक ना। नहीं लेकिन अच्छा लग रहा है ना। हाँ, उसको बंद कर दे, वापस बंद कर दे। बस स्मोकी चिकन बनेगा। स्मोकी चिकन। हाँ स्मोक चिकन बनेगा। सीरियसली दे रहा है? हाँ नहीं हो रहा है। वो अंदर जाएगा तो आ जाएगा। अरे टेस्ट आएगी अच्छा भैया, टेस्ट आएगा ना थोड़ी। टेस्ट आएगा ना मस्त। वाइन थोड़ी ना है कि टेस्ट आएगा। अरे अरे अच्छा पकेगा, बड़ा अच्छा टेस्ट आएगा। चलो भाई, थोड़ा सा आगे। पीछे जाओ। So cute. Tyson. Very cute. Oh, very nice, yaar. I love him, but You found leaf treasure. Yeah, he ate a gold Yeah. which he had kept for him, and now he's eating those leaves. Leaf treasure. The legend of leaf treasure. but he's very cute, huh? He has blue and brown. Blue and Yeah, brown eyes, correct. yes. सर ये वाली गाड़ी देखने का एक अलग मजा है। Bye. Yay! जो shall I do it? दरवाजे है ना यहाँ पे थोड़ा सा टाइट खींचना पड़ता है। यहाँ पे दरवाजा ये तो फेल लॉक ही नहीं है। मेरे भाई को डाल देते ना तुम। मैंने बोला उनको डालने। Wow. भाई आपके लिए तो ना Don't disturb. I'm eating mashed potatoes. यस मैश पोटैटो चिप चिप चिप